देखो तेरी एक दो दिन और तीन तो पवन को जरूर उठा के क्या करेंगे। हाँ तोबर के छोरे तो मानो गौरव कोच लो और रात के छोरे मानो गौरव कोच लो उनको नो हुई। अब सुन ले कि अब जब तीन है आपने छोरा इंग्लिश स्कूल बुने करे पढ़ाई डोकरो ना बताओ भोसड़ो ना बताओ तो सर गौरव ठीक थे कोरे अब बाट बाटी आपने पहुंची तो आप ना करे दे आपने जी कने एक आदमी एक छोरा ऐसा पढ़ाने कोने नेटेगा और रागू गौरव तो वो अच्छी बात ही तो तबर देखो बोलो आपको कोसला बोलने की मेरा नाती देहरादून पढ़ेंगे और अच्छी स्कूल में पढ़ेंगे तो ये नहीं ना छई ना है तो तब छई ना है बिरावल भाषण ना तो जानो बीजा वाली भाषा हो का जाए ना छई मुझे बोलो मैं तू बारिया बोल तू तेरे को कुछ बोलो जो गोवा पर ते है कब बोलो मैं बीपी की तू तो अपनी भाषा सिखा लूँ मैं क्या स्कूल खुली है हिंदी चलता बाबू की तो कहाँ सीखेंगे वो हैं तो बोल तो खैर मैं तो भाग तो जब से ऐसा ना पूछा ना कि मेरा दादा कौन हो तो तीन गौरव ठीक नहीं पर जब ऐसो की जब ना ठीक नहीं तो हमारे तो अच्छे दिन हो या बुरे दिन हो या पर उनके दिन तो अच्छे कटेंगे दिन उनके ज़्यादा बुरे होंगे हाँ नहीं हमारे तो बड़े मतलब गौती भी लगी होने कुछ संस्कार भी लगे करने पीछे तो कोई नहीं करेंगे ना कौन करेंगे बुरा नहीं मानना आप अगर यहाँ अटकेंगे अगर बिजनेस अच्छा चला के तो अटकेंगे नहीं तो आप ही कहीं टारगेट बनाएंगे निकल जाएंगे ना तो जब वैसे निकलेंगे तो घर में कौन रहेगा तब ना डोकरी टीवी सब बांधी पड़ेगी डोकरी टीवी डांड कर तू हेरी कच्छेक मेरो तुम तो बताओ जब बद हेर क्या रही कच्छेक मेरो एक बाटू क्या रही तो ते हो बितर लोग जार लोग बैठा एक जगह क्या रही वो न तो पूरे शेरू सबसे पहले बांझो कहा छोड़ो जो सिंचाई जमीन बस जिम्मेदार है छोड़ो कि ना छोड़ो क्या रही छोड़ो सब पहले जो उपाव चीज थी तो तब जानो के दिन हमारे तेवड़े यहीं पीछे डोकरे पाँव सब छोड़ दे भरी तोड़े कर दे खाई बस कहीं भक्तों को सिंचन तो पतो माँ ना उन मुकरो उन लो पर उन दो पतो तेरे डांडो को चने डालने को तो ये चीजें तेरे पैदा डांडो हो डांडो कौन करता जब डांडे की फसल क्या हमारी ठाकुर साहब तो तुम्हें सारी हरित न एक एक बीज डोकरे डांडे को ये जो मरा के कोने ना जो मरा के उनको है थोड़ा सा अरे गौरदन दे और हजन को ना लगे मेरा बुखार टूटने तो और लग जाएगी और बाकी कुछ नहीं समझी गए हजन लोग ना रात में सोई नहीं देखो कोई मजाक करे वहाँ कोई कुछ करे और मेरी जो बुरी हालत हुई आज टुटलाई हुई और जारी है तो न तो पीड़ा थी न बुखार था न कुछ ना ठीक और है पता ना 37 जीवन तो गुरु को